दुनिया भर में पाए जाने वाले कुछ ऐसे फल और सब्जियां जिसकी खेती चाइना में सबसे ज्यादा की जाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि चाइना में आलू की खेती बहुत ही बड़े पैमाने पर की जाती है, पर यहाँ पर ऐसे भी आलू उगाए जाते हैं जो कि अंदर से नीले रंग की होती है। यही नहीं, ये लोग लाल मिर्च की खेती भी खूब करते हैं और दुनिया की सबसे बड़ी मिर्च भी चाइना में ही उगाई जाती है। यहाँ तक कि चाइना पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा आम उगाने के लिए जाना जाता है और यहाँ पर अखरोट भी बहुत ही बड़े पैमाने पर उगाया जाता है, जो इतना ज्यादा सॉफ्ट होता है कि आप इसे अपने हाथों से दबा के